तो और भाई लोग क्या हाल चाल है यार। देखो यार मैं वापस आ गया फिर से एक नई वीडियो, मसालेदार वीडियो में लेके, क्योंकि यार अपना ही चैनल है, अपना यूट्यूब है, नहीं यूट्यूब तो नहीं है अपना, पर चैनल अपना है। दबा के फालतू की बातें करेंगे, कोई दिक्कत वाली बात नहीं है ना। आज की वीडियो में 10 ऐसे फैक्ट के बारे में बताऊंगा जिससे सुनकर आपकी कानें फट जाएंगी। जी हाँ, मैं कानों की बात कर रहा हूँ, कुछ और मत समझ लेना, ठीक है। तो चलो यार शुरू करते हैं सबसे नंबर 1 फैक्ट पे। क्या आपको पता है वो जो लाइटर होता है ना, लाइटर, सिगरेट लाइटर टक से करते हैं और लाइक जो फ्लेम निकलता है उसमें साइड से, है ना, वो लाइटर जो है माचिस यानी कि मैच स्टिक से पहले इन्वेंट हुआ था। पता है आपको? तो यार ये भी एक बात है। अगले फैक्ट की तरफ बढ़ते हैं। क्या आपको पता है जो ऑक्टोपस है अपना, वो 56,000 अंडे देती है एक टाइम पे। हाँ, एक टाइम पे 56,000 अंडे, 56,000 एग्स, 56,000, क्या बात है। लेकिन यार ये भी एक बात है। अगले फैक्ट की तरफ बढ़ते हैं। अगला फैक्ट है अपना, क्या आपको पता है एक आदमी ने 7,000 पेड़ लगाए थे सिर्फ एक गिटार का शेप देने के लिए। 7,000 पेड़ लगाए थे एक गिटार का शेप देने के लिए। ये रही आपके सामने फोटो। तो यार ये भी एक बात है ना। अगला फैक्ट है अपना, क्या आपको पता है कि जो ये अपना एल्बो है ना, ये एल्बो इसको अपन चाट नहीं सकते। वी कांट लिक द एल्बो। घर पे ट्राई करके देखना है यार अकेले में, है ना। अगर हो जाए तो नीचे कमेंट पर करके बता देना कि भाई हाँ हम एक जादूगर हैं जो ऐसा कर सकते हैं। तो यार ये भी एक फैक्ट है। अगले फैक्ट की बात करें तो यार एक ताइवान में एक रेस्टोरेंट है जहाँ पे आपको फूड को टॉयलेट्स पे सर्व किया जाता है। मतलब टॉयलेट्स वाली चीज़ें जैसे कि सिंक हो गया, है ना, ऐसी चीज़ें। मतलब अपन तो प्लेट्स पे सर्व करते हैं ना, वहाँ पे एक रेस्टोरेंट है, टॉयलेट्स पे सर्व किए जाते हैं। फ़ोटो देखो यार, फ़ोटो से आप लोगों को ज़्यादा अच्छे समझ में आएगा, है ना। तो यार ये भी एक बात है, फैक्ट है। अगले फैक्ट की बात करूं मैं अगर, तो क्या आपको पता है कि भैया यहाँ पे धरती पे एक स्नेक आइलैंड है, दूसरा नाम इसका स्नेक आइलैंड है। वैसे रखा हुआ है, साओ पोलो करके नाम है एक जगह, ठीक है। वहाँ पे 4,000 स्नेक्स रहते हैं। मतलब कि सिर्फ स्नेक्स का आइलैंड है वो, सिर्फ स्नेक 4,000। वहाँ पे आप लोगों को हर 6 स्क्वायर यार्ड के अंदर एक स्नेक ज़रूर मिलेगा। मतलब सबसे खतरनाक सांप आपको वहीं पाए जाएंगे। तो यार ये भी एक बात है ना। अब बात करते हैं हम अपने यार अगले फैक्ट की। अगला फैक्ट है कि भाई अगर अपन छींकते हैं ना तो भाई उससे भी अपन लाइक मर सकते हैं। कैसे? अगर अपन ज़्यादा तेज़ी से छींकते हैं तो अपना जो रिब केज है ना उसके फ्रैक्चर होने के ज़्यादा चांसेस होते हैं। लेकिन अगर जानबूझ के साइलेंटली छींकने की कोशिश करते हैं, मतलब अपन चाहते हैं कि ज़्यादा तेज़ आवाज़ ना आए और छींक भी निकल जाए, है ना, तो लाइक इससे अपना जो ब्लड वेजल्स है ना वो फूटने के ज़्यादा चांसेस होते हैं और लाइक उससे अपन वी कैन डाई, या मतलब अपन उससे मर सकते हैं। तो यार ये भी एक बात है। अब बात करते हैं हम अपने अगले फैक्ट की। अगला फैक्ट है कि भाई RHYTHM यानी कि रिदम एक ऐसा वर्ड है, सबसे लंबा ऐसा वर्ड है जिसमें आप लोगों को एक भी वोवेल नहीं मिलेगा, स्वर यानी कि AIOU नहीं मिलेगा। ये एक सबसे लंबा वर्ड है रिदम। तो यार ये भी एक फैक्ट है। अब बात करते हैं हम अपने अगले फैक्ट की। क्या आपको पता है 9 बार 1 मल्टीप्लाई करता हूँ 9 बार 1 से, तो आंसर क्या मिलेगा? आंसर मिलेगा आपको 1 2 3 4 5 6 7 8 9, फिर 8 7 6 5 4 3 2 1। तो ये भैया आंसर है। अगर आप इसे कैलकुलेट करोगे अपने फ़ोन के कैलकुलेटर से तो आपको कुछ ऐसा आंसर मिलेगा। मतलब कंप्लीट नहीं दिखाया गया आंसर, 1.23456789 एंड E16 ऐसा कुछ करके आंसर मिलेगा। मतलब आपको कैलकुलेटर में पूरा आंसर नहीं बताएगा। तो यार ये भी एक फैक्ट है ना। तो यार आज की वीडियो में यहीं एंड करते हैं ना। अगर आपको वीडियो पसंद आई तो लाइक कर देना, शेयर कर देना और यार चैनल को सब्सक्राइब करना ज़रूर, क्योंकि ऐसी तगड़ी सी मसालेदार वीडियो मैं लेके आता रहूँगा, है ना। चलो यार मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए यार बाय बाय।